नमस्कार दोस्तों, ऑन एग्जाम में आप सभी का स्वागत है। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड के द्वारा एक नई नोटिस जारी की गई है। क्या है नोटिस में हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं। इसके लिए आप वीडियो को लास्ट तक देखें। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये नोटिस है, आप लोग देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश सरकार उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड के द्वारा जारी की गई है, जो कि दिनांक 22 सितंबर 2022 को जारी की गई है। इसके अंतर्गत सीधी भर्ती 2020-21 की भर्ती प्रक्रिया के अंतर्गत कंप्यूटर टंकण यानी कि कंप्यूटर टाइपिंग एवं आशुलिपिक परीक्षा के आयोजन की सूचना के बारे में बताया गया है। पुरुष एवं महिलाओं के लिए उत्तर प्रदेश पुलिस में पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय के 295 पदों, उप निरीक्षक गोपनीय सतर्कता के 20 पदों, पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक के 624 पदों, सहायक उप निरीक्षक लिपिक सतर्कता के 32 पदों एवं पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा के 358 पदों पर सीधी भर्ती 2020-21 के अंतर्गत अभिलेखों की समीक्षा यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एवं शारीरिक मानक परीक्षण में सफल पाए गए अभ्यर्थियों की कंप्यूटर टाइपिंग परीक्षा यानी कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट कंप्यूटर टंकण परीक्षा, जो कि जनपद लखनऊ में परीक्षा केंद्र पर दिनांक 18/10/2022 को कराई जाएगी। यानी कि 18 अक्टूबर 2022 को इसकी टाइपिंग परीक्षा कराई जाएगी। उक्त परीक्षा के प्रवेश पत्र बोर्ड की वेबसाइट, जो कि है uppbpv.gov.in पर परीक्षा तिथि से 3 दिन पहले उपलब्ध हो जाएंगे। यानी कि आपकी परीक्षा 18 तारीख को टाइपिंग टेस्ट है, तो आपका एडमिट कार्ड 15 अक्टूबर को जारी कर दिया जाएगा, जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। जिन अभ्यर्थियों द्वारा पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय के पद हेतु आवेदन किया है, वे भी पहले टंकण परीक्षा देंगे। यानी कि सबसे पहले उनका टाइपिंग टेस्ट होगा, और यदि वे कंप्यूटर टाइपिंग परीक्षा में उत्तीर्ण होते हैं, तभी उनकी आशुलिपिक परीक्षा का आयोजन टंकण परीक्षा के आयोजन के 1 सप्ताह पश्चात किया जाएगा। यह सूचना अभ्यर्थियों के सूचनार्थ प्रकाशित की जा रही है। इसलिए इस विषय में सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत अलग से प्रार्थना पत्र स्वीकार किया जाएगा। यानी दोस्तों, उप निरीक्षक गोपनीय के पदों हेतु सबसे पहले आपकी टाइपिंग टेस्ट होगा। अगर आप टाइपिंग टेस्ट में पास होते हैं, तब आपकी आशुलिपिक परीक्षा का आयोजन किया जाएगा, जो कि 1 सप्ताह बाद किया जाएगा। तो दोस्तों, ये थी आज की इम्पोर्टेंट वीडियो। अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।